ये पुलिस ऑफिसर फोन पर बात कर रहा होता है। तभी वो दूसरा पुलिस वाला उस लड़की को हथकड़ी की चाबी देता है। वो लड़की अपनी हथकड़ी खोलकर वहाँ से भागकर अपने बॉयफ्रेंड के पास जाती है और उसे कहती है, उस पुलिस वाले ने मुझे हथकड़ी खोलने के लिए चाबी क्यों दी? वो लड़का कहता है, तुम्हें छुड़ाने के लिए मैंने उस दूसरे पुलिस वाले को 20 लाख रुपए की रिश्वत दी है। ये बोलकर वो दोनों वहाँ से निकल ही रहे होते हैं। तभी वहाँ पर वो दोनों पुलिस वाले आते हैं। वो पुलिस वाला कहता है, तुम्हें क्या लगा पुलिस वाले के हाथ से बचपन इतना आसान है? और ये सब तुम्हें पकड़ने के लिए एक हमने जाल फैलाया था और तुम्हारे खिलाफ सबूत भी मिल गए हैं। अब तुम दोनों लंबे टाइम के लिए अंदर जाओगे। दोस्तों, अपने प्यारे से फोन का नाम कमेंट में जरूर बताना ना।